मैं खा तुम वेख रहे हो यूट्यूब चैनल आसार के टीवी चैनल। तो उम्मीद करें तुम सारे ठीक ठाक हो, खुशबाश हो। तो इस ना करें आज की वीडियो शुरू। तो आज की वीडियो बहुत मज़े वाली होने वाली है, क्योंकि तुम वेख रहे होंदा कि तुम मेरे नाल आना, तुम वेखो होंदा कि पिया तुम मेरे नाल आना। देखें ये जानवरों को नवा रहा है, यानी पानी से इधू कस्से खला है, सारा नवाई खला है। बारिश हम दिखाई है भाई, हम पहले ना नवाओ उधर देखो सारे वे नच देख लें। नवाओ भाईजान, बस हो गई है। तो तुम मैं देख लो भाई और नवा में लगे हुए दिन सारे डोर क्या दिन हट दे दिन। पाला लगा है, पाला लगा है कि सेक होया है? पाला लगा है और तेनू पाला लगा है। हलो तेनू पाला लगा है? सारे एवं हल्ले जाते नहीं दसेंदे पे पाला लगा है कि नहीं लगा। वेखो उदे पेड़ के आने एनू नवा में आ ओए ओ सीधा मैनू नवा में शुरू हो गया। मैं उन्होंने आख्या एनू नवा में आओ, मैनू नवा में। एक मिनट रुकी ओए भाईजान रुकी, दखलाई वाड़ा ते मता आख्या भाईजान रुकी नवींदी सारा हेठ पानी हो गया। वेख लो गया भाई उन्होंने शौक चढ़िया नवाई खलन। सर्दी है मारू हैं छोरिया मैं इच्छे मैनू नवाई सी भाई। भाईजान हूँ बस हो गई नहीं थक गया। मट्ठा हो गया नहीं, मट्ठा हो गया ए वेखो क्या दिन बकरे वास्ते थोड़े जे पट्ठे पे। उस तो बाद सामने भों पिया है अपना पीटर है चल बंद। उस तो बाद आज शायद खराब हो गई है ते आ क्या दिन टैंकी है आ क्या दिन भाईजान सिलेंडर ते आए दुआ सलंसर ते इथों पट्टा चल रहा है ते आ लुपियां हो गई करंट देवन वालियां ते ए हो गया ते ए पट्टा हो गया। ते हुण भाई उन्होंने आने बे सन थोड़ा पीटर चला ते विखाओ हुण चलाइंदा पिया भाई। ते तुसीं वेखो चलाओ ते ए तरतीब है बटन मान छड़िया सू ते एनू क्या आंदे ते रेस वधा छड़ी सू रेस पर हम वेख लो इत्थे खली है इत्थे वागी ते हुण चलाओ मैं ते तुसीं वेख लो पीटर पहले गेड़ा ते शॉट हो गया ते ए चलदा खला सारा वेख लो तुसीं आप ही। ते ए हुण बंद ही हो गया, पेट्रोल महंगा सस्ता कोई नहीं मेरा बिरामो।